नमस्कार दोस्तों, कैसे हो आप सब लोग। आज इस वीडियो में हम चर्चा करेंगे कानों से आवाजें आना और कानों में दर्द होना। कान से रिलेटेड यह दो मुख्य प्रॉब्लम आजकल रहती हैं। तो इसका कारण क्या है, सबसे पहले ये जान लेते हैं। तो बेसिकली यह वात हमारे शरीर में, वात दोष होता है हमारे शरीर में। वैसे 3 दोष होते हैं, वात पित्त कफ। तो वात दोष जब हमारे शरीर में बढ़ जाता है तो यह दिक्कत होनी शुरू हो जाती है। अच्छा, वात दोष कब बढ़ना शुरू होता है, आपकी किन किन गलतियों से वात दोष बढ़ता है। तो बेसिकली जो भी आप भोजन में रुक्ष भोजन जो करते हैं, रूखा सूखा भोजन, यानी कि बिना घी तेल का बिल्कुल सूखी रोटी खाना, तरीदार सब्जी भी नहीं होना, सब्जी भी सूखी होना, उसके साथ ना पानी ना दूध ना छाछ आदि कुछ भी ना लेना। तो इस तरीके का भोजन सेवन करते हैं तो आपके शरीर में वात दोष बढ़ जाता है। उसके अलावा हमारे शरीर में 13 प्रकार के वेग होते हैं, मल मूत्र छींक हंसना रोना आदि। यह लगभग 13 प्रकार के होते हैं। तो इनमें से अगर कोई भी चीज अपने समय पर जब आती हो, आप उन्हें रोक कर रखें। यानी कि अगर पेशाब आ रहा है, पेशाब को रोक के रख रहे हैं, आप जा नहीं रहे हैं, तो आपके शरीर में वात बढ़ जाता है। तो इसी प्रकार ये शरीर के 13 वेग होते हैं। अगर इनको किसी को भी आप धारण करके रखते हैं तो आपके शरीर में वात बढ़ जाता है। इसके अलावा आप इजी तरीके से कैसे पहचान सकते हैं कि आपके शरीर में वात बढ़ गया है या वात दोष बढ़ने वाला है। तो कोई भी अननेचुरल चीज अगर आप कर रहे हैं, जैसे कि किसी भी चीज से अधिक करना, तो वो आपके शरीर में वात को बढ़ा देगा। जैसे मेरी क्षमता 50 किलो भार उठाने की, मैं एकदम से 60-100 किलो उठाने लग जाऊं तो मेरे शरीर में वात बढ़ जाएगा। अधिक मैथुन यानी कि संभोग करने से, अधिक एक्सरसाइज करने से, तो आपने देखा ही होगा कई बार बदन दुखने लगता है, तो वह बेसिकली वात ही होता है। दिन में बेसिकली जागते हैं, रात में सोते हैं, एक नेचुरल प्रोसेस यही होती है। अगर आप इसका विपरीत करने लगते हैं या रात को देर तक जागते रहते हैं तो भी आपके शरीर में वात बढ़ जाएगा। तो जितनी भी नेचुरल चीज, प्राकृतिक चीज होती है, उसके विपरीत अगर आप कुछ भी करते हैं तो आपके शरीर में वात बढ़ जाता है। तो अब चर्चा कर लेते हैं इसके लिए हम क्या होम रेमेडी और क्या आयुर्वेदिक नुस्खे अपना सकते हैं। तो सबसे पहला जो नुस्खा रहेगा, इसके अंदर आपको 200 ml सरसों का तेल ले लेना है और उसके अंदर 20 लहसुन की कली मिला दीजिए और मंद मंद आंच पर इसको पकाइए। तो यह लहसुन वाला तेल बन जाता है। जब यह लहसुन मंद मंद आंच पर काले पड़ जाएं तब इसको उतार कर छान कर किसी कांच की बोतल में आप स्टोर कर लीजिएगा। इसकी नित्य 1 या 2 बूंद आपको कानों में डालनी है, तो आपके कानों से आवाज आना और कान का दुखना बंद हो जाता है। इसके अलावा जो दूसरा नुस्खा है वह है अणु तेल। अणु तेल बाजार में बना बनाया भी आ जाता है। आप उसकी भी 2-2 बूंद कानों में डाल सकते हैं और 2 या 3 महीने के उसमें आप डालने से यह दिक्कत खत्म हो जाती है, कानों से आवाज आना और कानों का दुखना। इसके अलावा जो तीसरा जो नुस्खा रहेगा वह है लहसुन। यह लहसुन का आपको सेवन करना है। लहसुन बहुत ही ज्यादा वातनाशक होता है। तो इसका सेवन आपको कैसे करना है, आपको सुबह खाली पेट 2 लहसुन की कली कूट लेनी है और इसके अंदर 2 चम्मच मलाई मिला दीजिए दूध की, और इसको इतना अच्छे से घोटना है कि मतलब जितना आप घोटेंगे उतना उत्तम। इसको 1 मिनट 5 मिनट 10 मिनट जितना अच्छे से घोटेंगे उतना उत्तम होता है। मर्दनम गुणवर्धनम, मतलब जितना मर्दन करेंगे उतने उसके गुण बढ़ते जाएंगे। तो इसका आपको घोट करके सुबह इसको खाली पेट चाट चाहिए। तो यह शरीर में अन्य जो वात दोष के जो रोग होते हैं वह भी कम हो जाएंगे और आपके शरीर में वात दोष जो बढ़ा हुआ है वह भी नॉर्मल हो जाएगा। तो उससे भी 1 या 2 महीने में आपकी कानों की समस्या वह है खत्म हो जाएगी। तो यह थी आज की वीडियो। मैं आशा करता हूं मेरे द्वारा दी गई जानकारी आपको अच्छी लगी होगी और आसान भी लगी होगी। तो अगर वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक एंड शेयर जरूर कीजिएगा। कोई भी चीज समझ में ना आई हो तो कमेंट के माध्यम से जरूर पूछिएगा। और चैनल को सब्सक्राइब नहीं कराया तो अभी लाल बटन दबाकर चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।